मो यूट्यूब चैनल प्रणाती कुक्स आपको स्वागत। आज आम या जाऊे आउ गोटे नुआ रेसिपी जार ना हो तंदूरी मोमो। तेज चलतु देखने आज रेसिपी। मोमो प्रस्तुत करने मुझे बाउल रे गोटे बाउल मैदा रही टिके लुण आड कली गोटे चमच ऑयल तादरे काढ़ी एबे हम आपको पानी देकी चकटिबा डो प्रस्तुत करिबा। देखो मोमो पई हमर मैदा चकरा जो डोटी प्रस्तुत हो जाइए आम आपको एले हाफ एन आवर पई ताकू गोटे घोड़े रखीदे। मुझे बाउल टी घोड़े देली ताकू रखीदेली। चलते आम देखा आम हाफ एन आवर हो गला मैदा चकड़ी रखी डो प्रस्तुत करमर फुली गला पूरा। चलते आम आपको मोमोर सेप दबा आउ पूरा पाई रेडी करवा स्टफिंग दबा ताकू आम एबे प्रिपेयर करवा। देखो मोमोरे स्टफिंग दवाई मुझे सब सामग्री नहीं गोटे बंधाकोबी को छोट छोट काटिकी ताकू लुण दे चकटिकी चुपुड़ी रखी कपड़ा धीरे पूरे चुपुड़ी रखी पानी बाहरी गला। तापर दीटा पियाज छोट छोट काटी नहीं दीटा कंचा लंका को टिक काटी नहीं किसी अदा को ग्रेटिंग कर नहीं आउ गाजर को ग्रेटिंग कर रखी। आम स्टफिंग पे जो सामग्री सब रखी थे मोमोरे देवाई सब एकाठी कर मिसईदबा। गोटे बड़ बाउल नहीं ताधे सब मान पकई देकर सब मिक्स करदे। एबे देखो मुझे स्टफिंग सामग्री सब मिक्स कर देछि। एबे चलतु आम जो मैदार गुड़ा गुड़िक छोट छोट गुड़ा बनइबा मोमो करने छोट छोट बॉल बनई नवा। एमती छोटे छोटे बॉल सब करना। एबे देखो मैं जो डो बनई थी मोमो छोट छोट बॉल भाया बनाई चलते आम मोमो बनइबा। एबे आम गोटे बॉल नहीं ताको छोट रुटी साइजर बा पूरी साइजर एमती एबे देखो मैं साइजर बनईदेली ताधे अल्प स्टफिंग देकरी मोमोर सेप देवी। गोटे साइड रू आम एमती जाकी जाकिना ताको बंद करी जीवा। एबे देखो आम एमती सेप दबा सब गुड़ा गुड़िक सेमती यही आकार बनइबा। ए देखो मुझे मोमो करने जो बॉल बनई थी मैदार देखो कि सुंदर सेप दे मोमोर सेप दे आम आपको एबे स्टीम दबा। एबे आम गैस को ऑन करवा। मुझे गोटे ये पानी नहीं इडली छांचरे कारण कहीं समस्ते मोमो छांचरे करते मो इडली छांचरे भी यहाँ करहब से गोटे इडली छांचरे करुच्ची। एबे हमको इडली छांचर जो ता भीतर छांच अच्छी ताकू आम ऑयल ग्रीसिंग करने ये छांच भितर बसईदबा। ता उपरे गोटे गोटे मोमो रखीदबा।
यहीपर गोटे गोटे छांच तापर रखिकी आम मोमो को रखा। देखु मुझपर मोमो गुड़िक सजेक रखीदेली तापर तार कभरटा बंद करदेली। को 15 मिनट स्टीम दबा। एबे तो आमर 20 मिनिट्स हो गला। देखा मोमो ठीक है ना ना। एबे देखु एते सुंदर भाव स्टीम हो आम काढ़ीदेवा। एबे आम काढ़ीना गोटे नुआ स्टाइल मोमो करवा या कहते तंदूरी मोमो। तंदूरी मोमो करने आम ए जो स्टीम वाला मोमो को मैरिनेट करना। मैरिनेट करने मुझे नहीं किसी दही तादेह मुझे जीरा पाउडर पकेली, किसी धनिया गुंड, अल्प गरम मसला गुंड, रेड चिली पाउडर आमर किसी रेड कलर फूड कलर टेस्ट पाई अल्प किसी लुण आमर गोटे चामच अदा रसुण पेस्ट आपको आम भल से गोल देवा। एबे आम जो स्टीम दे रखि मोमो गुड़िक एथिरे रखिकी आम टी गोल नवा मैरिनेट करना ताकू अध घंटे टे रेस्ट देदेबा। एबे देखु मोमो गुड़िक मुझे मैरिनेट करते सुंदर देखा आम नहीं फ्राए करवा। गैस ऑन करवा, गैस को हाई फ्लेम रखा। तापर ए 2 स्पून ऑयल पकेगा। ऑयल तो तती गला गरम हो गला। आम ए गोटे गोटे मोमो को फ्राए करवा। गैस फ्लेम को मीडियम आंच रखा। देखा मोमो को टे उल्टे दबा। देखो केमती ब्राउनिश कलर हो गला। अल्प ब्राउनिश होगापर आम काढ़ीदा लेउटे लेउटे टे सबुआड़े फ्राए करवा। एबे देखु आमर ये मोमो गुड़िक फ्राए गला। बाकी मोमो तक आम एमती फ्राए करना। गैस को ऑन करवा। तादेह गोटे तार मु फोड़िकी नहीं जाइए आमर यही स्टीम मोमो गुड़िक ताकू आम टे जलई जलैकि तंदूर सेप देवा। आमर तंदूरी मोमो रेडी हो गला। आम गैस बंद करदेबा। एबे देखु मु प्लेटिंग कर तंदूरी मोमो रेडी हो जाइए। आ सांगे जेकोसी सॉस कि चटनी सहित आपने खाईपर। मुझे टमाटो सॉस सजाई आपण मैंने जोटा आप टेस्ट लगे आप खाईपर। तेबे यह आज रेसिपी। आज रेसिपी जब आप भल लगी थाए तेबे लाइक करूँ, शेयर करूँ, कमेंट बॉक्स रे कमेंट दिंतु। यदि आपण मैंने मो चैनल को नुआ आसी था तेबे मो चैनल को सब्सक्राइब करनी और साइड रे बेल आइकन क्लिक करनी जहाद्वारा कि मोर अपकमिंग वीडियो नोटिफिकेशन गुड़िक आपण शीघ्र पहुँच पार। तेबे देखा आउ गोटे नुआ रेसिपी सहित। नमस्कार।